ये बच्चा चल नहीं पाता था, पैर कमजोर थे और हर दिन उसके लिए मुश्किल होता था। लोग देखकर आगे बढ़ जाते थे, लेकिन एक छोटा लैब्राडोर वहीं रुक जाता। वो रोज चुपचाप उसके पास आकर बैठता, ना कुछ कहता ना सवाल करता, बस अपनी आंखों से कह देता तू अकेला नहीं है। और वही साथ उस बच्चे की हिम्मत बन गया। धीरे धीरे उसने खुद को खड़ा करना सीख लिया।